4 दिसंबर का दिन होगा, उसका कर्ज चुकाने का वक्त हमारे पास मैसेज लेके जाए भरे दिल से बातें उसका है, इसी का भी अगर है। जो लोग ऐसा समझ रहे हैं कि हम जीत जाएंगे, क्यों पड़े हो चक्कर में, कोई नहीं है टक्कर में, क्यों पड़े हो चक्कर में, उसमें कमी नहीं है। हम अपनी सरकार को दी और अजान होने वाली है, हम लोग इसके बाद बात करेंगे। आपको